أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله العظم أرواحنا له الفداء ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صلوات پڑھ رہا ہوں پروردگار آپ سب کی عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کی. عزیزان محترم, مختصر سا اشارہ مسائل فقہ کی طرف. آپ کی خدمت میں گزشتہ روز چند مسئلے بیان کیے, اس میں عرض کیا کہ کھانا پینا اور وہ چند چیزیں جو کھانے پینے کے ساتھ ملحق تھیں کہ جن کے ذریعے سے روزہ باطل ہو جاتا ہے. جو اصلی مسئلہ تھا وہ یہی تھا کہ جو بھی چیز آپ کھائیں گے یا پئیں گے آپ کا روزہ باطل ہو جائے گا, چاہے وہ کھانے والی ہو چاہے وہ کھانے والی نہ ہو, روزہ باطل کر دے. آج اسی سے مربوط ایک مسئلہ وہ یہ کہ کچھ مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر آپ کھانے پینے والی چیزیں کھاتے ہیں لیکن روزہ باطل نہیں ہوتا, یا وہ چیزیں جنہیں کھایا پیا نہیں جاتا آپ کھا لیتے ہیں آپ کا روزہ باطل نہیں ہوتا. ان میں سے کچھ مورد ایسے تھے جو بیان ہو گئے, لیکن بہرحال وہ تھے جن سے باطل ہو جاتا ہے. اب جو ہے وہ چیزیں کہ جن کے کھانے پینے سے روزہ باطل نہیں ہوتا, تو ان میں جو سب سے پہلا مسئلہ ہے وہ یہ کہ اگر انسان کوئی بھی چیز کھائے بغیر متوجہ ہوئے, بھولے سے, اگر بھولے سے انسان کوئی بھی چیز کھا جائے تو کتنی بھی کھا لے, پیٹ بھر کے کھا لے, کھانے کے بعد اسے یاد آئے کہ میرا روزہ تھا, تو اس کھانے کی وجہ سے اس کا روزہ باطل نہیں ہوتا. بس اگر یہی کھانا پینا جانتے ہوئے ہوتا تو ایک لقمہ ایک ذرہ باطل کر دیتا, لیکن اگر بھولے سے انسان پیٹ بھر کے بھی کھا لے تو انسان کا روزہ باطل نہیں ہوگا. لیکن جیسے ہی یاد آئے اور اگر منہ میں کوئی چیز ہو تو اس کو باہر نکال دے, اندر نہیں لے کے جانا, اب باہر نکالنا ہے. بس بھولے سے اگر کوئی چیز کھا لے تو باطل نہیں ہوگا. اسی طرح سے آب دہن, منہ کے اندر جو پانی بنتا ہے جسے ہم اپنی عام زبان میں تھوک کہتے ہیں, گرمیوں کے دن ہیں عام طور پہ خشک ہو جاتا ہے منہ, تھوک آتا ہے. مسجد میں آپ گئے ہوئے ہیں, مسجد بڑی ہے, بار بار تھوک آ رہا ہے, کیا کریں, تھوک کے آئیں یا نگل لیں؟ فرماتے ہیں کہ تھوک کے نگلنے سے روزہ باطل نہیں ہوگا, چاہے وہ زیادہ ہو یا کم ہو, آپ کے منہ میں تھوک آ رہا ہے اس کو نگل لیں, روزہ باطل نہیں ہوگا. تیسرا مورد جو بیان کرتے ہیں وہ یہ کہ آپ, گزشتہ روز بھی بیان ہوا تھا مسواک کا مسئلہ, برش کا مسئلہ, کہ اس کی رطوبت ایسی رطوبت جو آپ کے منہ میں آ کر ختم ہو جائے,
यानी थूक के अंदर मिल गई है और उसका पता ही नहीं है कि उसे ये कहा ही नहीं जा सकता कि इसके मुंह में ब्रश या मिसवाक की रुतूबत मौजूद है, वो आपके थूक के अंदर मिल के ख़त्म हो गई। अब अगर थूक को आप निकल रहे हैं तो थूक से तो रोज़ा बातिल नहीं होता, बस ये वो रुतूबत नहीं है जो रोज़े को बातिल करती, क्योंकि वो ख़त्म हो गई। जब वो ख़त्म हो गई तो अब जो चीज़ है वो जो आप निकल रहे हैं उसका नाम है थूक, और थूक से बातिल नहीं होता। इसी तरह से हमने अर्ज़ किया था कि ग़ज़ा को चखने से अगर इंसान को इल्म हो कि वो हलक तक पहुंच जाएगी तो रोज़ा बातिल है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें कि आप चखते हैं और आपको मालूम है कि ये हलक तक नहीं पहुंचता, आम तौर पर ऐसे ही है कि आप ज़बान से चखते हो और अपना काम आगे बढ़ा देते हो, कहते हैं अगर ऐसी सूरत में कि जो आपको मालूम है कि आम तौर पर ये जो चखना है ये हलक तक पहुँचने का सबब नहीं बनता, अब इत्तेफाक़ से ऐसा हो जाए कि वो हलक तक पहुंच जाए, आप जानते थे कि नहीं पहुंचता, आपको मालूम था कि आम तौर पर ऐसा ही होता है नहीं पहुंचता, लेकिन इत्तेफाक़ से ये हो गया, तो कहते हैं इत्तेफाक़ से हो गया तो कोई मसला नहीं है, रोज़ा आपका सही है, रोज़ा बातिल नहीं होगा। इसी तरह एक मसला और जो इसके अंदर आता है, हमने एक मसला बयान किया था कि अगर कोई शख्स आपको आकर कहे कि जी ज़बरदस्ती कहे कि आप ये खा लो तो आपकी टांग तोड़ दूँगा अगर नहीं खाया, तो आप क्या करते हो, आप कहते हो भाई टांग को बचा लो रोज़ा तोड़ दो, तो रोज़ा बातिल हो जाता है, हमने अर्ज़ किया था। यहाँ एक मसला आता है, कहते हैं अगर कोई शख्स आए आपका मुंह पकड़े ज़बरदस्ती खोले, दो आदमी आए आपको बांध दें आपका मुंह खोल के आपके मुंह के अंदर पानी डाल दें, तो भाई ये रोज़ा रखने में बहुत ज़्यादा सख्ती करता है, आज इसका हम उसका रोज़ा तोड़वा देते हैं। उन्होंने आकर आपके मुँह में पानी डाल दिया, पानी डाल के चले गए खुशी खुशी कि हमने तो रोज़ा तोड़वा दिया उसका, लेकिन शरीयत क्या कहती है, शरीयत कहती है कि अगर कोई ज़बरदस्ती आपके मुंह में कोई डाल दे तो उससे रोज़ा बातिल नहीं होता, जब वो चले जाएं तो फिर आप दोबारा से अपने रोज़े को कंटिन्यू करें, आपका रोज़ा टूटा ही नहीं है, आपका रोज़ा बातिल नहीं हुआ। पर इसमें और उसमें फ़र्क है, वहाँ पर क्या था, वहाँ पर एक शख्स आपसे ये कह रहा था कि भाई अगर तुमने ये काम नहीं किया तो मसलन मैं टांग तोड़ दूँगा, मैं तुम्हारी गाड़ी को जला दूँगा, तो आपने देखा कि भाई गाड़ी जल रही है रोज़ा तोड़ दूँ, या टांग टूट रही है रोज़ा तोड़ दूँ, तो आपने वहाँ ख़ुद इस रोज़े को तोड़ा है। लेकिन यहाँ क्या है, इस मकाम पे आपको ज़बरदस्ती आपके मुंह में कोई चीज़ डाली जा रही है, तो अगर कोई शख्स ज़बरदस्ती किसी को पकड़ के उसके मुंह में कोई चीज़ डाल देता है तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह से मसलन आपके बहुत सारे लोग होते हैं उनके मसूड़ों में तकलीफ़ होती है, मसूड़ों से खून आता है, खूब मसूड़े का जो खून है अगर वो थूक के अंदर मिल के ख़त्म हो जाए, या मसूड़े का खून बग़ैर इख्तियार के इंसान के हलक में चले जाए, तो कहते हैं इससे भी रोज़ा बातिल नहीं होगा। ये थी खाने पीने की चीज़ें। अब यहाँ पर एक और चीज़ आती है, वो क्या, वो है इंजेक्शन और ड्रिप। रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवा सकते हैं, रोज़े की हालत में ड्रिप लगवा सकते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि हम मसाइल बयान कर रहे थे आगा सिस्तानी के, आगा सिस्तानी कहते हैं कि ड्रिप भी लगवाई जा सकती है, इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है, नस में लगवा सकते हैं, गा नस में भी लगवा सकते हैं, क्योंकि एक इंजेक्शन आपका मसल्स में लगता है, एक आपका वेंस में लगता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, बाज़ ड्रिप होती हैं जो कि दवा के तौर पर लगाई जाती हैं, बाज़ ड्रिप वो होती हैं कि जो कि ताकत के लिए लगाई जाती हैं, कि ताकत वाली भी लगवा सकते हैं, बिल्कुल लगवा सकते हैं, ताकत की भी लगाई जा सकती है, दवा की भी लगाई जा सकती है, कोई फ़र्क नहीं करता। अलबत्ता वो ये कहते हैं बेहतर है कि ना लगवाएं, लेकिन लगवाने से रोज़ा बातिल नहीं होता। सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले। अज़ान मोहतरम, ये थे चंद मसाइल। इसके बाद हम अपनी दूसरी हिस्से के ऊपर आते हैं। आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि हम जो है कुरान मजीद से मुख्तलिफ़ अम्बिया की जो मुख्तलिफ़ खसूसियात हैं उनमें से किसी एक खसूसियत का तस्करा करेंगे। हमने हज़रत आदम की एक खसूसियत तोबा उसका तस्करा किया, रब्बना ज़लमना अन्फुसना, हज़रत आदम कह रहे हैं, परवरदिगार आलम कुछ कलमात सिखाता है और परवरदिगार आलम की बारगाह में जनाब आदम उन कलमात के ज़रिए तोबा करते हैं, और अर्ज़ किया था कि ये तोबा नतीजा था तवाज़ो का जो आदम में पाई जाती थी।
इबलीस क्योंकि उसके अंदर तकब्बुर था, सिफत रजीला थी, उस तकब्बुर की वजह से उसने क्या किया, ना सिर्फ अपने गुनाह को कबूल नहीं किया, अपनी गलती को कबूल नहीं किया, बल्कि अपनी गलती को परवरदिगार के ऊपर डाल दिया। गुनाह से बदतर, एक तो गुनाह होता है, एक बदतर अस गुनाह होता है। तो तौबा सिफत है, एक खसूसियत है, इस्तग़फ़ार और तौबा एक अहम तरीन सिफत है जिसका जिक्र हमने किया। आज एक और खसूसियत जो हमने आयत भी आपके सामने सूरह इसरा की आयत नंबर 3 की तिलावत का शर्फ हासिल किया, जिसमें परवरदिगार आलम फरमाता है कि ज़ुर्रियत मन हमलना मा नूह, हज़रत नूह जब निकले हैं अपनी कश्ती बनाकर, तो हज़रत नूह का एक बेटा था जो हज़रत नूह की कश्ती में सवार हुआ है, और फिर उसी बेटे से इंसान की नस्ल आगे बढ़ी। परवरदिगार आलम ने उसको भी उसमें हमल किया नूह के साथ, और फिर हज़रत नूह की एक खसूसियत की तरफ परवरदिगार आलम इस आयत के अंदर इशारा कर रहा है। क्या सिफत क्या है, कौन सी खसूसियत है? फरमाता है परवरदिगार, इन्नहु काना अब्दन शकूरा, ये जो नूह है ये हमारा बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला बंदा है। नूह की खसूसियत, जिस खसूसियत को परवरदिगार आलम हाईलाइट कर रहा है, दिखा रहा है बिल्कुल वाज़े करके, कि नूह के अंदर जो एक खसूसियत पाई जाती थी, जो बहुत अहम खसूसियत है, उस खसूसियत का नाम है शुक्र। नूह सिर्फ शुक्र करने वाला नहीं था, बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला था। ये नूह है कौन? आप जानते हैं हज़रत नूह को, हज़रत आदम के जो जिन्हें कहा जाता है अबुल बशर, बशर का बाप। हज़रत नूह जो है वो अबुल बशर दोवम है, हज़रत नूह अबुल बशर दोवम है, दूसरे बाप हैं। कैसे? क्योंकि हज़रत नूह के ज़माने में, आप जानते हैं कि हज़रत नूह के ज़माने में जो है तूफ़ान आया, जब तूफ़ान आया तो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब जब सब कुछ ख़त्म हो गया, अब बचा तो कौन बचा? वो जो हज़रत नूह के साथ थे, हज़रत नूह के साथ उनका एक बेटा था। अब जो नस्ल चली है वो हज़रत नूह के इस बेटे से आगे बढ़ी नस्ल, तो इस एतबार से हज़रत नूह को कहा जाता है आदम दोवम। पहले आदम हज़रत आदम और दूसरे हज़रत नूह। हज़रत नूह की जिनकी ये खसूसियत परवरदिगार आलम बयान कर रहा है कि वो बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला बंदा है, ये हज़रत आदम का, हज़रत नूह का जो नाम है, मुख्तलिफ रिवायत नहीं कि इनका नाम क्या था, इनका नाम नूह नहीं है, नूह पड़ गया, क्योंकि इतना गिरिया किया, इतना नाला किया कि हज़रत नूह का नाम जो असली नाम था, छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हज़रत नूह का नाम था अब्दुल गफ्फार। अलबत्ता बाज़ रिवायतों में अब्दुल जब्बार या अब्दुल आला भी ज़िक्र हुआ है। इमाम फरमाते हैं कि इनका नाम था अब्दुल गफ्फार, लेकिन इतना ज़्यादा नोहा पड़ा, इतना ज़्यादा गिरिया किया कि इस गिरिये और नोहा और बुका के बाद इनका नाम ही नूह हो गया। बस नूह नाम नहीं है, नूह वो सिफत थी कि जो इनके वजूद में ज़ाहिर हुई। तारीख बताती है कि 2500 साल इस अल्लाह के नबी ने उम्र पाई, 2500 साल। 850 साल गुजारने के बाद मनसब रिसालत की ज़िम्मेदारियां परवरदिगार आलम ने अदा की, यानी जब आप नबुव्वत के मनसब पर फाइज हुए तो आपकी उम्र उस वक्त 850 साल थी, और आपने 950 साल तक तबलीग की, 950 साल। इस दौरान 200 साल जनाब नूह के ऐसे थे कि जो आपने अपनी उम्मत से कट ऑफ कर लिया था। हज़रत नूह दावत देते थे, वहाँ से जवाब
مخالفت میں ملتا تھا، مشکلات کا سامنا ہوتا تھا، یہاں تک کہ پروردگار عالم نے کہا کہ اب جاؤ نوح، جا کر ایک کشتی بناؤ۔ 200 سال تک جناب نوح کشتی اور اپنے دوسرے معاملات کو سمیٹتے رہے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ تقریباً 500 سال اس طوفان نوح کے بعد آپ نے زندگی بسر کی ہے، یعنی اس طوفان کے بعد 500 سال تک آپ حیات رہے ہیں، اور حضرت آدم سے تقریباً آپ کا جو فاصلہ ہے وہ 8 سے 10 نسلیں ہیں، تقریباً 1650 سال کے قریب، 1640-42 سال بنتے ہیں کہ جو آپ حضرت آدم کے بعد آئے ہیں۔ تو یہ اللہ کا نبی کی جس کا قرآن مجید میں متعدد مقامات پر ذکر ہوا، حتیٰ ایک سورہ حضرت نوح کے نام سے پروردگار عالم نے قرآن مجید کے اندر رکھی۔ یہ مختلف انداز میں جو آپ کا ذکر ہوا ہے قرآن کے اندر، اگر آپ دیکھیں پروردگار عالم کیا کہتا ہے، فَكَذَّبُوا، یہ لوگ کیا کرتے ہیں، جھٹلاتے ہیں، کس کو، میرے بندے کو، عبدنا۔ اللہ حضرت نوح کو کبھی اپنا بندہ کہہ کر قرآن مجید میں بیان کرتا ہے، کبھی پروردگار عالم کہتا ہے یہ کون ہے، کہا یہ محسن ہے، کبھی کون ہے، کہا یہ امین ہے۔ حضرت نوح کو پروردگار مختلف عنوانات سے قرآن میں یاد کر رہے ہیں، محسن، امین۔ حضرت نوح کہتے ہیں انصح لکم، میں تمہارا بہت زیادہ تمہارا خیر خواہ ہوں، ایسا خیر خواہ کہ جو تم سے کسی قسم کی کوئی توقع نہیں رکھتا، کسی چیز کا طالب نہیں ہوں کہ تم مجھے آ کر کوئی اجرت دو گے، نہیں، میں اللہ کی خاطر اس کام کو انجام دے رہا ہوں، میں اللہ کا نمائندہ ہوں، تم سے کچھ لینے کے لیے نہیں آیا۔ حضرت نوح فرماتے ہیں کہ میں تمہارا خیال رکھنے والا ہوں، تمہارا بہترین نصیحت کرنے والا، بہترین خیر خواہ ہوں تمہارا، یہ ہمارا بندہ مومن ہے، پہلا اول العزم نبی روئے زمین کے اوپر۔ حضرت نوح اول العزم نبی جو آپ کے چند ہیں، ان میں سے پہلے نبی جو اول العزم ہیں، صاحب شریعت ہیں، وہ حضرت نوح ہیں۔ شیخ المرسلین، 2500 سال عمر پانے والے کو شیخ ہی کہیں گے، مرسلین میں شیخ ہے، اس سے بڑی عمر پانے والا ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ یہ شخص کہ جو پروردگار عالم کی طرف سے اتنی زیادہ خصوصیات رکھتا ہے، پروردگار نے قرآن مجید میں اس کا مختلف مقامات پر ذکر کیا، اس شخص نے جس نے 950 سال تبلیغ کی، قرآن مجید کیا کہتا ہے، قرآن مجید کہتا ہے کہ ما آمن معہ الا قلیلا، 950 سال کی تبلیغ کرنے کے بعد اس کے اوپر بہت ہی کم مقدار میں لوگ ایمان لے کر آئے۔ ظاہراً 950 سال میں 70-75-80 افراد سے زیادہ نہیں تھے، یعنی 100 تک یہ تعداد نہیں پہنچتی جو حضرت نوح نے 950 سال، خدا نہ خواستہ اس میں حضرت نوح کا کوئی قصور نہیں تھا، قصور ان لوگوں کا تھا جن کے دلوں پر سیاہ پردے پڑ چکے تھے، اتنی سیاہی آ چکی تھی کہ تاریخ کہتی ہے کہ یہ حضرت نوح کے پاس اپنے بچوں کو لے کر جاتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ جو شیخ ہے نا، یہ جو بوڑھا ہے، اس کی بات مت سننا۔ کبھی کوئی آتا تھا کہتا تھا کہ ہمارے ابا بھی ہمیں لے کر آتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی بات مت سننا، ہم رہیں نہ رہیں تم نے اس کی بات نہیں سننی۔ بالکل یہ سلسلہ ابتدا سے چل رہا ہے۔ جب رسول خدا مکے میں آئے اور رسول خدا خانہ کعبہ کے پاس ہوتے تو کفار مکہ بھی یہی کرتے تھے، خبردار ادھر تو جا رہے ہو، اپنی کانوں میں انگلیاں ڈال دو، ایسا نہ ہو اس کی آواز تمہارے کانوں میں پڑ جائے اور تم اس کے پیروکار بن جاؤ۔ لوگوں کو روکتے تھے، اپنے بچوں کو روکتے تھے کہ ان کی نسل، ان کے بچے حضرت نوح کے قریب نہ جائیں، روکتے تھے۔ تو وہ اللہ کا نبی جسے اللہ خود قرآن مجید میں سلام کہہ رہا ہے، سلام علی نوح، سلام ہو کس کے اوپر، نوح فی العالمین، نوح کے اوپر سلام ہو، اللہ کا سلام۔ اس نبی کی جو اہم ترین خصوصیت جس کو پروردگار عالم قرآن مجید میں ہائی لائٹ کر رہا ہے وہ کیا ہے، شکور، کا بہت زیادہ شکر کرنے والا ہے۔ عزیزان محترم، بہت اہم صفت ہے، بہت اہم خصوصیت ہے، شکر گزاری، شکر کرنا۔ یہ کون ہے، یہ شاکر ہے، یہ شکر کرنے والا ہے۔ شکر یعنی کیا، شاکر یعنی کیا،
शाकिर यानी वो जो तौहीद और इबादत में इखलास रखता हो। इंसान किसी भी नेमत को जब इस्तेमाल करता है तो उस नेमत के सही जगह पर इस्तेमाल का नाम शुक्र है। यानी उस नेमत को जिस जगह पर इस्तेमाल किया जाना था उसने उसी जगह पर इस्तेमाल किया, कहा ये शुक्र है। लेकिन ये शुक्र कभी ऐसा होता है अगर इसके अंदर खुलूस ना हो, खुलूस ना हो तो ये काबिल कबूल नहीं है। यानी परवरदिगार आलम की रज़ा की खातिर, अब ये शुक्र कभी ज़बान के ज़रिए होता है, कभी इंसान के अमल के ज़रिए से होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये शुक्र है, ये शुक्र ज़बानी है। कभी इंसान का शुक्र शुक्र अमली होता है, अमल के ज़रिए शुक्र करता है इंसान, यानी उस चीज़ का सही इस्तेमाल करता है। परवरदिगार आलम ने मुझे आँखें दी हैं, क्या करूँ इससे? कहा परवरदिगार ने आँखें दी हैं, इसका सही इस्तेमाल करना है, इससे कुरान की तरफ़ देखना है, इससे माँ बाप के चेहरे की तरफ़ देखना है, इसने इसके ज़रिए हलाल चीज़ों की तरफ़ देखना है, ये क्या है? ये शुक्र है। लेकिन अगर इन आँखों से उन चीज़ों की तरफ़ देखा जाए कि जिनको परवरदिगार आलम ने देखने की इजाज़त नहीं दी, तो ये कुफरान नेमत है। आँख नेमत है, इसका सही इस्तेमाल वो है कि जो परवरदिगार आलम ने मुकर्रर किया है। अगर हम उस राह में इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो शुक्रान की जगह कुफरान हो जाएगा। तो ऐज़ान मोहतरम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परवरदिगार आलम का आखिरी नबी है, हबीब खुदा है, सैयदुल अंबिया है। आपकी ज़िंदगी में इबादत भी बहुत थी, शुक्र भी बहुत था। इतनी इबादत करते थे कि परवरदिगार आलम कुरान मजीद में कहता है कि ए रसूल कुमिल्ला कलीला, कुमिल्लैले इल्ला कलीला, रात में थोड़ा कम खड़े हुआ करो, ये जो रात की इबादत है इसको कुछ कम कर दो। किसी ने आकर अल्लाह के रसूल से कहा कि ए नबी अल्लाह, आप ना गुनाह करते हैं, ना आपकी कोई कोताही है, ना आप, फिर इतना ज़्यादा शुक्र क्यों करते हैं, इतनी ज़्यादा इबादत क्यों करते हैं, इतनी इबादत क्यों करते हैं, इतना शुक्र क्यों करते हैं? तो अल्लाह का नबी क्या कहता है? अल्लाह का नबी कहता है अफलम अकुन अब्दन शकूरा, क्या तू ये नहीं चाहता कि मैं अल्लाह का शाकिर बंदा ना रहूँ? मैं ये चाहता हूं कि मैं अल्लाह के शाकिर बंदों में शुमार हूं, लिहाजा मैं अल्लाह का शुक्र करता हूं, मैं अल्लाह का शुक्र करता हूं। और ये अजीब सिफत है, शाकिर एक अजीब सिफत है। परवरदिगार आलम ने मुख्तलिफ सिफात का कुरान में जिक्र किया है, लेकिन किसी सिफत के बारे में परवरदिगार ने इस तरह से, जिस तरह से शुक्र के बारे में गुफ्तगू की है, नहीं की। परवरदिगार ने यह नहीं कहा कि नेकी करने वाले बहुत कम हैं, ये नहीं कहा नमाज़ पढ़ने वाले बहुत कम हैं, लेकिन यहाँ इस मकाम पर आकर कहता है कि कलीलुम मिन इबादी अश्शकूर, कहा मेरे बहुत कम बंदे हैं जो शुक्र करने वाले हैं। परवरदिगार आलम कुरान में इस मसले को बाकायदा बयान कर रहा है, कहा मेरे बहुत कम बंदे हैं। अल्लाह का नबी इतना शुक्र करता था, एक मकाम से गुजर रहे हैं, सवारी पर सवार हैं, सवारी रोकी, ज़मीन पे आए, सजदा किया, वापस बैठ गए, फिर आगे बढ़े, फिर ज़मीन पे आए, फिर वापस, पांच मरतबा ये अमल किया रसूल खुदा ने। किसी ने पूछा ए अल्लाह के नबी क्या हुआ? कहा कि अल्लाह का फरिश्ता जिब्राइल आया था, एक खुशखबरी दी मुझे, मैंने उसके ऊपर शुक्रिया अदा किया अल्लाह का, मैं बैठा, फिर खुशखबरी दी, फिर सजदा, फिर खुशखबरी, फिर सजदा। ये जो शुक्रिया है इसके अंदर ताखीर भी है। औलिया खुदा जायज़ नहीं समझते, जैसे ही नेमत मिली फ़ौरन शुक्र परवरदिगार, जैसे ही नेमत मिली। चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम की ज़िंदगी में जो आप सजदा देखते हैं, जब मासूम से पूछा गया कि आपके बाबा, यानी पांचवें इमाम से पूछा गया आपके बाबा जो सैयदु साजिदीन कहा जाता है क्यों कहा जाता है, तो इमाम ने ही फरमाया, कहा कि हर चीज़ पर वो, कोई नेमत नहीं मिलती थी मगर ये कि वो सजदा करे, हर नेमत पर सजदा। आप भी एक सजदा करते हैं ना, उसका नाम सजदा शुक्र है। क्यों करते हैं? इसीलिए करते हैं ना, परवरदिगार ने तौफीक दी कि हम उसके सामने झुकें, हम उसके सामने सजदा करें। तो अब इस तौफीक के बाद हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम उसका शुक्रिया अदा करें कि उसने इस काबिल बनाया कि हम उसकी बारगाह में आके खड़े हो सकें।
लिहाजा आपने क्या कहा कि नमाज के बाद क्या करना है, सजदा शुक्र। बहुत ताकीद है इसकी, सजदा शुक्र करने की। ज़ियारत पे गए, आपने सजदा शुक्र किया, परवरदिगार मालिक तेरा एहसान कि तूने हमें इस मकाम पर पहुंचा दिया। सजदा अल्लाह के लिए है, शुक्र अल्लाह के लिए है। बाज़ लोग यहाँ कन्फ्यूज़ हो जाते हैं कि साहब वहाँ जाके किसी ने जाकर सजदा करते हुए देख लिया किसी को, कहा ये क्या कर रहा है भाई, वो इसको नहीं कर रहा, वो अल्लाह को सजदा कर रहा है, कह रहा है कि अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने मुझे सैयद शहदा के बारगाह में पहुँचा दिया। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। हुस्न ज़न रखना चाहिए, बहुत जल्दी फैसला नहीं करना चाहिए। तो आयमा मासूमिन की ज़िंदगी में सजदा शुक्र बहुत ज़्यादा है। रसूल खुदा सजदा कर रहे हैं। कुरान मजीद को अगर हम देखें तो कुरान मजीद में बहुत सारे अहकामात को परवरदिगार बयान करता है, और बयान करने के बाद कहता है लअल्लकुम तशकुरून, शायद कि तुम शुक्र कर दो। परवरदिगार आलम ने तुम्हें कितनी चीज़ों से नवाजा, उसके बाद उसकी इल्लत के तौर पर, उसकी नतीजे के तौर पर परवरदिगार कहता है कि शायद कि तुम शुक्र कर दो। लेकिन ये इंसान है कि जो बहुत जल्दी भूल जाता है। अलबत्ता उसको हमारे शुक्र की ज़रूरत नहीं है, अगर हम शुक्र करेंगे तो इसका फ़ायदा हमें पहुंचने वाला है, अल्लाह को हमारे शुक्र से कोई फ़ायदा नहीं पहुंचेगा, वो बेनियाज है। शुक्र हकीकत में, शुक्र का दर करना अलामत है, इस बात की निशानी है, इस बात की कि आप समझ चुके हैं, आप नेमत को पहचान चुके हैं। जब आप नेमत को पहचान लेते हैं, मसले को समझ जाते हैं, तो उसके बाद आपको शुक्रिया अदा करने का वक्त आ जाता है। तो ये शुक्रिया अलामत है इस बात की कि आप उसकी नेमत को पहचान चुके हैं, उसकी दी हुई चीज़ों की अजमत को दर कर चुके हैं। लिहाजा आपकी ज़बान के ऊपर फौरन शुक्रिया आता है और आना चाहिए। बच्चों को यही सिखाते हैं ना, लेकिन मसला यह है कि हम क्योंकि जो मादी चीज़ें हैं उनको देखकर तो बहुत जल्दी समझ जाते हैं कि कुछ मिला है, लेकिन हमारे वजूद में परवरदिगार आलम ने क्या कुछ दिया है और मुसलसल दे रहा है, उनकी तरफ से हम गाफिल होते हैं। बच्चे को कोई अंकल एक चॉकलेट दे दे तो हम बच्चे से कहते हैं शुक्रिया करो, लेकिन परवरदिगार आलम ने जो इस 6 फीट 5 फीट 4 फीट के वजूद के अंदर जो नेमतें रखी होती हैं और उनका हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं बेदरीग, उसके ऊपर हम उसका शुक्रिया अदा नहीं कर रहे होते, उससे हम गाफिल हो जाते हैं। तो ये अल्लाह ने मुख्तलिफ़ नेमतों का जिक्र किया, मसलन कुरान में परवरदिगार फरमाता है वल्लाहु उख्रिजुकुम मिन बुतून उम्महातिकुम, परवरदिगार आलम ने तुम्हें तुम्हारी माओ के शिकम से पैदा किया, तुम्हें खल्क किया, तुम दुनिया में आए अपनी माओ के शिकम से, और ला तअलमून शैया, तुम कुछ नहीं जानते थे। परवरदिगार आलम ने जअल लकुमुस समअ, परवरदिगार आलम ने तुम्हें सुनने वाले कान दिए। जिसके पास ये कान नहीं है उससे पूछिए, हमारे पास ये कान है हम सुन लेते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम उसका शुक्रिया अदा ना करें। ये सुनना देखने से पहले है, इंसान दुनिया में देखता बाद में है, सुनता पहले है। सुनने की जो ताकत है परवरदिगार पहले देता है। परवरदिगार ने तुम्हें समाअत दी, परवरदिगार आलम ने तुम्हें बसारत दी, परवरदिगार आलम ने तुम्हें कल्ब दिया। लअल्लकुम तशकुरून, शुक्र कर दो उसका। इतनी अजीम नेमतें जो तुम्हारे वजूद के अंदर परवरदिगार आलम ने रखी, कभी तुम उसका शुक्र अदा करते हो? यानी इस नेमत की तरफ जो है परवरदिगार आलम मुतवज्जे कर रहा है कि देखो अकड़ के मत चलो, कल तक ये तुम्हारे पास नहीं थी, आज तुम्हारे पास आ गई है, तो अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि परवरदिगार के सामने सजदा करो, झुको ना, कि अगर ये तुम्हारे पास है तो तुम अकड़ना शुरू कर दो। जिसने दी है वो वापस भी लेने की ताकत रखता है। अकड़ने की ज़रूरत नहीं है, शुक्रिया की ज़रूरत है, झुकने की ज़रूरत है। परवरदिगार ने पानी दिया है, मीठा पानी, इंसान कदर नहीं करता, क्या परवरदिगार आलम इसको खारा नहीं कर सकता? जब खारा कर देगा तो तुम इसको मुंह पे नहीं लगाओगे, तुम्हें बाज़ार से ख़रीद कर पानी पीना पड़ेगा। नेमत है, उस नेमत पर शुक्र करो, उसका सही इस्तेमाल करो। तो ये परवरदिगार आलम जो इतनी नेमतें दे रहा है उसके ऊपर हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम उसका शुक्र अदा करें, उससे गिला और शिकवा ना करें। शुक्र के मुकाबले में क्या है गिला और शिकवा? हम
हमारी कुछ तरबियत ऐसी हो जाती है कि हम गिले शिकवे में ज़िंदगी को गुजारते हैं, ये नेमत शुक्र हमसे सल्ब हो जाती है। शैतान ये चाहता है कि इंसान को हर तरफ से घेर के रखे, सामने से हमला करे, पीछे से हमला करे, दाएं से बाएं से, ताकि ये अल्लाह से शिकवा करे, अल्लाह का शुक्र ना करे। हज़रत नूह पर इतनी सख्तियाँ आती हैं, हज़रत नूह को परवरदिगार कहता है शकूर, हज़रत अय्यूब पर इतनी मुसीबतें आती हैं, हज़रत अय्यूब जो है वो सब्र का पैकर। अगर हमारी उंगली कट जाती है तो हम गिले शिकवे करना शुरू कर देते हैं। तो ये शैतान है, इबलीस है, कि जो इंसान को इस तरफ लेकर जाता है, इंसान से चाहता है कि ये गिले कर, गिला करे, शिकवा करे, जबकि परवरदिगार आलम ने जो कुछ हमें अता किया है, अगर हम उन अताओं के मुकाबले में सारी ज़िंदगी भी सजदे में सर रखें तो उसका शुक्र अदा नहीं कर सकते। एक सलवात पढ़े मोहम्मद और रिवायतों में चंद चीज़ें जिक्र हुई हैं कि अगर ये चीज़ें किसी के अंदर हैं तो वो शाकिर है, अगर ये सिफतें खसूसियात किसी शख्स के अंदर हैं तो वो शाकिर है। एक सिफत ये है कि ला तस्तकिल्लु कलील रिस्क, कि खुदा के रिस्क को कम मत समझो, जो परवरदिगार आलम ने तुम्हें रिस्क दिया है इसको कम मत समझो, जो तुम्हें मिला है उसके ऊपर उसका शुक्र अदा करो और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाओ। हमारी मुसीबत क्या है कि जब मिलता है कोई चीज़ मिलती है तो हम समझते हैं बहुत कम है, क्यों? इसलिए कि हम देखना शुरू करते हैं अपने से ऊंचे लोगों को, जबकि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम चाहते हो शाकिर बनो तो तुम अपने से नीचे वालों को देखो, उसको देखो जिसके पास ये नहीं है, लेकिन हम देखते हैं ऊपर वाले को, तो परवरदिगार आलम की कुफरान नेमत के अलावा कोई रास्ता नहीं होता। उसको देखो जिसके पास ये भी नहीं है। इमाम जाफर सादिक मीना के मैदान में बैठे हुए हैं, अंगूर तनावुल फरमा रहे हैं, एक मांगने वाला फ़कीर इमाम की खिदमत में पहुँचा, इमाम ने कुछ अंगूर के दाने उसको भी दे दिए। अब जब इमाम ने उसको अंगूर के दाने दिए तो उसने अंगूर के दाने वापस कर दिए, कहा मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे पैसे चाहिए। तो इमाम ने देखा, भाई मैंने एक अल्लाह की नेमत थी, इसने मांगी, मैंने उसको दे दी, इसने वापस कर दी, अब कहता है कि मुझे पैसे चाहिए। इमाम के पास पैसे नहीं थे। इमाम ने क्या कहा? इमाम ने हाथ उठाए, दुआ की, कहा कि यसा अल्लाहु अलैक, परवरदिगार तुझे वसत अता फरमाए, तेरी मुश्किलात आसान फरमाए। जब इमाम ने दुआ करी और कुछ दिया नहीं तो फिर पलट के कहता है कि वो जो अंगूर हैं वही दे दो। अब फिर इमाम ने उसे वो अंगूर नहीं दिए, फिर दोबारा दुआ की, यसा अल्लाहु अलैक, परवरदिगार तुझे वसत दे, चला गया। कुछ देर के बाद फिर एक फ़कीर आया। अब जब फ़कीर आया तो इमाम से कहा कि कुछ दीजिए, मदद कीजिए। इमाम ने उसे भी कुछ अंगूर के दाने अता कर दिए। अब जब उसके पास वो दाने पहुँचे तो उसने क्या किया? उसने वापस नहीं किए, बल्कि अब उसकी ज़बान के ऊपर ये जुमला आया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लज़ीज़ रज़क़नी, हम्द उस परवरदिगार आलम का कि जिसने मुझे रिस्क अता किया। जैसे ये जुमले इमाम ने सुने, बाकी अंगूर भी उठाकर उसको दे दिए। अब जब बाकी अंगूर उसके पास पहुंचे, उसने फिर दोबारा यही जुमला, अल्हम्दुलिल्लाह लज़ी, के अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लज़ी रज़क़नी, रब्बुल आलमीन की हम्द कि जिसने मुझे रिस्क अता किया। जब दूसरी मरतबा इसने किया तो इमाम ने अपने ग़ुलाम की तरफ देखा, कहा कि तेरे पास पैसे हैं? कहा मौला 20 दिनार हैं। कहा इसे दे दे। उसने 20 दिनार भी उठा के दे दिए। अब जब 20 दिनार उसको मिले, फिर दोबारा उसने वही जुमला कहा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लज़ी रज़क़नी। इमाम एक कोने की तरफ गए, अपनी पीराहन को उस फ़कीर को दे दिया, मासूम की पीराहन, मासूम की कमीज़, कितनी अहमियत है, क्या मकाम है। आपने, आपके जहनों में वाक़या होगा देबल ख़ज़ाई का, कि जो 8वें इमाम की कमीज़ लेकर चला था
और फिर उसके साथ क्या हुआ था, मुतबर्रिक है। अगर किसी नाबीना के आँखों से मस हो जाए तो उसकी बीनाई वापस आ जाए, ये मासूम के जिस्म से मस है। इमाम ने अपनी पीराहन उसको दे दी। रावी कहता है कि मुझे खौफ था कि अब अगर इसने दोबारा कुछ कहा तो पता नहीं इमाम क्या इसको देंगे, यानी उस वक्त जो इमाम के पास है इमाम उसको दे रहे हैं। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, ये शख्स क्या है, ये अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। लेकिन एक शख्स ये है कि आधा खाता है आधा फेंकता है। आठवें इमाम देखते हैं सेब खा रहा है, आधा सेब खाता है आधा फेंकता है। आठवें इमाम कहते हैं बंदा खुदा क्या कर रहा है, पना मांग अल्लाहुम्मा अज़्ज़ुनूब अल्लती, परवरदिगार परवरदिगार जो है वो गुनाह के जिनके ज़रिए नेमतों को तब्दील कर देता है, तुगय्यिरुन निअम, नेमतों को तब्दील कर देता है। आज तेरे हाथ में सेब है, मुमकिन है कल तेरे पास खाने को कुछ ना हो, अपनी हद में रह, कुफरान नेमत मत कर। या कौम सबा के कुरान मजीद के अंदर जिनका जिक्र है उनके बारे में मिलता है कि उनके पास गंदम बहुत ज़्यादा थी तो रोटी से अपने जिस्म को साफ करते थे। एक वक्त ऐसा आया कि अब रोटी खाने को भी नहीं है, तो गैर उन्याम, नेमतों को परवरदिगार बदल देता है। तुमने इस तरह किया कहत पड़ गया, अब रोटी खाने को नहीं है, बड़ी मुश्किल से गंदम मिलती है, बहुत मुश्किल से। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, खुदा जो है खुदा के रिस्क को कलील ना समझो, पहली चीज़। अगर कोई शख्स खुदा के रिस्क को कम नहीं समझता ये शाकिर है, ये शाकिर है, शाकिर की एक अलामत। और परवरदिगार आलम बास चीज़ों को तो हकीर समझना परवरदिगार को बहुत ही बुरा लगता है। किसी इंसान को हकीर मत समझो, परवरदिगार को बहुत बुरा लगता है, कम नहीं समझे किसी भी इंसान को। कोई बैठा है, कोई फटे पुराने कपड़ों में कोने में बैठा हुआ है, आप कहें तो ऐसे ही है वैसे ही है, हो सकता है आपसे बेहतर हो, आपको क्या मालूम, आप क्यों कहते हो, दिल का हाल तो परवरदिगार जानता है। लिहाजा अल्लाह की मखलूक को, बंदगान खुदा को हकीर मत समझो, नेमत को, नेमत परवरदिगार को छोटा मत समझो, परवरदिगार को बुरा लगता है। दुआ, दुआ करते वक्त ये मत समझो ये दुआ छोटी है ये बड़ी है। परवरदिगार कहता है कि अपने दस्तरखान के नमक को भी मुझसे मांगो। दुआ छोटी बड़ी नहीं होती, दुआ को हकीर मत समझो। जो भी दुआ है, कहा नहीं ये नहीं मांगते बड़ी मांगेंगे नहीं, बाज़ लोग होते नहीं कहते नहीं ये क्या मांगे, ये भी मांगो, अल्लाह कहता है ये भी मांगो, मुझसे मांगो। गुनाह को हकीर मत समझो, गुनाह किया है तो ये मत समझो ये छोटा है, छोटा और बड़ा यकीनन होता है लेकिन गुनाह गुनाह है, इस गुनाह को छोटा मत समझो। मसलन एक आदमी जो है 50 लाख की रिश्वत लेता है, मैं 5 रुपये की रिश्वत ले रहा हूँ तो ये छोटा हो गया, गुनाह है। मैं कहूँ ये तो मैंने बहुत मामूली सा काम किया है, नहीं मामूली सा, इसको मामूली समझना ये जो है परवरदिगार आलम को पसंद नहीं है, गुनाह गुनाह है। बस गुनाह को हकीर समझना ये परवरदिगार आलम को पसंद नहीं है। तो पहली चीज़ जो थी वो ये कि अल्लाह के रिस्क को कलील मत समझो, कम मत समझो। दूसरी ये कुन काने अंत कुन अशकर अन्नास, तुम काने हो जाओ शाकिर बंदे बन जाओगे। जो चीज़ तुम्हारे पास आई है उसके ऊपर अल्लाह का शुक्र अदा करो, काने रहो, कनाअत को रखो, तुम शाकिर हो। तीसरी चीज़ शुक्रुल मोमिन यज़हरु फ़ी अमले का, मोमिन का शुक्र उसके अमल के अंदर ज़ाहिर होता है। जिसकी मिसाल मैंने अभी आपकी खिदमत में अर्ज़ की थी कि जो आँख दी है इसका शुक्र यह है कि इससे मैं कुरान को देखूँ, इससे मैं खाने काबा को देखूँ, इससे मैं अपने वालदेन को देखूँ, इससे मैं अपनी औलाद को देखूँ, इससे मैं महरम अफराद को देखूँ। लेकिन अगर यही आँख ना महरम की तरफ उठती है तो ये शुक्र नहीं, ये कुफ्र है। मोमिन का शुक्र उसकी उसके अमल में ज़ाहिर होता है। शुक्रुल मोमिन फ़ी अमले, अगर ये हाथ दिए हैं परवरदिगार ने तो इससे मैं दूसरों की मदद करूं, ना कि दूसरों के ऊपर उनके नुकसान में उनकी मुखालफत में उठाऊं। अगर परवरदिगार ने मुझे अच्छा दिमाग दिया है तो इससे मैं दूसरों को फ़ायदा पहुँचाऊँ। शुक्रुल मोमिन फ़ी अमल है, उसके अमल से पता चल रहा है। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, हज़रत नूह कौन है, अब्दन शकूरा, हज़रत नूह ये अल्लाह का शाकिर बंदा है और सुबह शाम दुआ करता है 3 मरतबा। और उस दुआ के अंदर
परवरदिगार से यही कहता है, अल्लाहुम्मा इन्नी अशहदु अन्ना मा असबह व अमसा बी मिन नेमतिन फी दीनिन व दुनिया फमिनका वहदक ला शरीका लह लकल हम्द व लकल शुक्र। इतनी मुसीबतों के बाद भी सुबह शाम तीन मरतबा सुबह तीन मरतबा शाम हज़रत नूह अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं इतनी मुसीबतों के बाद। ये है शाकिर बंदा अल्लाह का। अगर शाकिर बंदे देखने हैं तो आप अहले बैत में देखिए कि किस तरह से उस करबला के मैदान में आकर हुसैन इब्ने अली इतनी मुसीबतों इतने बड़े बड़े इम्तिहानात के बावजूद परवरदिगार आलम की बारगाह में अपनी पेशानी को ज़मीन पर रखकर उसकी हम्द व सना और उसकी शुक्र को बजा ला रहा है। तो अज़ीज़ाने मोहतरम ये एक सिफत है जो हज़रत नूह से हम तक पहुँची जिसे परवरदिगार कुरान में बयान कर रहा है, शाकिर रहो, उसका शुक्र अदा करो, उसने जो नेमतें दी हैं उनको याद करो, उसका शाकिर बंदा बन जाओ। यकीनन करबला में आने वाला एक एक फ़र्द शाकिर है, शुक्रगुजार है। अगर शाकिर ना होता तो कैसे अपनी जान को कुर्बान करता। इन्हीं शाकिरों में एक शाकिर वो है कि जिसे ये खासियत या ये जिसे ये तौफीक मिली कि उसने अली इब्न अबी तालिब की खिदमत की, उसने इमाम हसन मुश्तबा की खिदमत की, उसने इमाम हुसैन की खिदमत की, और जब करबला में आए तो सैयद सज्जाद की खिदमत की। बनी हाशिम से नहीं है, कौन है? गुलाम है। रंग कैसा है? स्याह है। हाँ? रंग और नस्ल तो अरब के अंदर बड़ा एक मसला था, रंग से है का पसीने में भी अच्छी खुशबू नहीं है, बू आती है। करबला में हाथ जोड़कर हुसैन की खिदमत में खड़ा है, मौला इजाज़त दीजिए। इतनी सिन गुजर चुकी है कि आंखें बंद हो जाती हैं, पलकें रुकती नहीं हैं। का मौला मैं अपनी जान आप पर कुर्बान करना चाहता हूँ। यकीनन इस जान के लिए बेहतरीन शुक्र यही हो सकता है कि ये अपने ज़माने के इमाम पर कुर्बान हो जाए, इससे बढ़कर और शुक्र क्या हो सकता है। लेकिन इमाम हुसैन इजाज़त नहीं देते, कहा सईद सज्जाद की खिदमत करो, सईद सज्जाद के पास जाओ। तो इस जॉन ने अजीब जुमले कहे करबला में। उलमा ने लिखे कि जॉन ने इमाम हुसैन से कहा कि मौला मुझे इजाज़त नहीं देते, क्या मेरा रंग सियाह है इस वजह से इजाज़त नहीं देते? मौला क्या इस वजह से इजाज़त नहीं देते कि मेरे पसीने से बदबू आती है? मौला इस वजह से इजाज़त नहीं देते कि मेरा खून आपके खून में मिल जाएगा? तारीख कहती है कि इमाम हुसैन ने जॉन को इजाज़त दी। जॉन मैदान करबला में जाकर जंग करते रहे, एक मरतबा अपने आका व मौला को आवाज़ दी, मौला अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह। जॉन इस दुनिया से जा रहे हैं, तारीख कहती है इमाम हुसैन जॉन के सिरहाने पहुंचे, अपना रुखसार जॉन के रुखसार पर रखा, अपना रुखसार जॉन के रुखसार पर रखा। जॉन ने आंखें खोली और एक मर्तबा, अजब नहीं ये कहते हो कि मुझसे ज्यादा खुश नसीब कौन है? अरे जिसके चेहरे पर हुसैन का चेहरा है। आजीजो हुसैन हुसैन के सामने जॉन ने कहा था ना, मौला मेरा रंग सिया है, मौला मेरे पसीने से बू आती है। तो अब हुसैन ने भी उसके हक को अदा कर दिया, हाथों को उठाया, कहा परवरदिगारा अल्लाहुम्मा बयज वजहा, परवरदिगारा जॉन का चेहरा सफ़ेद कर दे, पतयब रिहा, परवरदिगारा इसके बदन को मुअत्तर कर दे। तारीख कहती है कि जब शोहदा के जनाजों को दफन किया जा रहा था तो एक मर्तबा जब जॉन के जनाजे पर पहुंचे तो वहां से खुशबू उठ रही थी। अरे जॉन का जनाजा मुनव, अला लानतुल्लाह अला कौम अज़्ज़ालिमीन व सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यन्क़लिबून। परवरदिगार तजवाज़ से मोहम्मद व आल मोहम्मद की अज़मत हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमें अपने शाकिर बंदों में करार दे,
परवरदिगार हमें कुरान व अहले बैत से मुतमस्सिक रहने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार हाज़रीन के हवाइज को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार इस महीने की अजमत का वास्ता हमारे गुनाहों की मगफरत फरमा। हमें कारहाए खैर करने की तौफीक अता फरमा। हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमा। जहाँ जहाँ अहले बैत के चाहने वाले आबाद, उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। परवरदिगार जो वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत का हम सबको मकामात मुकद्दसा की ज़ियारात नसीब फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत का जो मोमिन परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। जो बीमार हैं उन्हें बेहक के बीमारी करवला शिफाए कामिला वाजिला ता फरमा। हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। हमें उनके आवान अंसार में शामिल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।